Okay, Suman. So let's start your snap mock interview for WBPSC Assistant Engineer in your probable date of interview is 27th August. अच्छा आपको ये जो कॉल आया है ये मॉर्निंग में आपका इंटरव्यू है या इवनिंग में, टाइमिंग क्या है? मेरा 1-1.5 बजे है. ओके डे टाइम. ऑलराइट. ओके सुमन, सो briefly explain about yourself, describe yourself in Bengali. স্যার আমার নাম সোমেন বারে, আমার বাড়ি শিলিগুড়ি. আমি 2008 সালে মাধ্যমিক পাশ করেছি শিলিগুড়ি বয়েজ হাই স্কুল থেকে, এবং 2010 সালে উচ্চ মাধ্যমিক পাশ করেছি শিলিগুড়ি নেতাজি হাই স্কুল থেকে, এবং এরপরে আমি 2013 সালে ডিপ্লোমা পাশ করি জলপাইগুড়ি পলিটেকনিক ইনস্টিটিউট থেকে, এবং 2016 সালে আমি বিটেক শেষ করি আমার নাওলা কলেজ অফ ইনস্টিটিউট অফ টেকনোলজি থেকে, এবং এখন আমি যাদবপুরে মাস্টার্সের প্রথম বর্ষের ছাত্র ওয়াটার অ্যান্ড হাইড্রোলিক ইঞ্জিনিয়ারিং এ. আমার হবি হচ্ছে লাভ টু প্লে ক্রিকেট. ওকে, সো ইউ হ্যাভ কমপ্লিটেড ইওর মাস্টার্স অলসো? ইয়েস স্যার. ইন হুইচ ইয়ার? ইন হুইচ ইয়ার? সরি স্যার, হুইচ ইয়ার? কোন সে ইয়ার মে কমপ্লিট হুয়া আপনার মাস্টার্স? স্যার ফার্স্ট ইয়ার. अच्छा अभी you are in first year. Yes, okay, you are in first year. Okay, so all right, we'll talk about all the stuff later. Let's check your Bengali first. Okay, so Shoman, তুমি first year এ পড়ো যাদবপুর ইউনিভার্সিটি. তো আমরা সবাই জানি যাদবপুর ইউনিভার্সিটি কত নাম আছে. তো তুমি এই চাকরিটাতে যে জয়েন করবে, মানে ধরো তুমি পেয়ে গেছো, আর যাদবপুর ইউনিভার্সিটিতেও তো চাকরি পাওয়া যাবে, প্লেসমেন্ট হবে, তো এবার তাহলে তুমি মানে তুমি এটাতে কেন চাইছো, মানে তোমার মানে তুমি WPSC কেন চাইছো, মানে ওখানেও তো প্লেসমেন্ট হবে, তো তোমার কারণটা বলো. হ্যাঁ, আমার যদি ফিউচারে যদি আমি কলেজে প্লেসমেন্ট চাকরি পাই বা আইটি ইঞ্জিনিয়ার কোয়ালিফাই করি, তবে আমি স্টেটে পিএসসি আইটি ইঞ্জিনিয়ার হিসেবে জয়েন করবো. তো এটা যেহেতু 2016 সাল থেকে আমি সরকারি চাকরি নিয়ে করছি, এবং আমার প্রথম এম ছিল অ্যাজ এ অ্যাসিস্ট্যান্ট ইঞ্জিনিয়ার, সে স্টেটের হোক বা স্টেটে অলওয়েজ প্রাধান্য ছিল, আর সেন্ট্রাল অ্যাসিস্ট্যান্ট ইঞ্জিনিয়ার আমার মানে হওয়ার একটা মানে চেষ্টা আমি করছিলাম. তো সেই সূত্রে আমার যেহেতু গেট আমার 2020 সালে আমার ক্র্যাক হয়ে যায়, তো সেই সূত্রে মাস্টার্স আমি ঢুকি. তো এখন যদি কোনো কারণে আমার যদি অ্যাসিস্ট্যান্ট ইঞ্জিনিয়ার হয়ে যায়, তবে স্যার আমি ম্যাম আমি অ্যাসিস্ট্যান্ট ইঞ্জিনিয়ার যাবো, আমি এমটেকটা ছেড়ে দেবো, যেহেতু আমার প্যাশনটা আমার অ্যাসিস্ট্যান্ট ইঞ্জিনিয়ার আছে. তুমি 2016 থেকে প্রিপেয়ার করছো. আচ্ছা, আর ধর মানে এই যে তোমার যদি চাকরির মানে মানে তোমার মানে যদি জয়নিং এর মধ্যে চলে আসে, তা তুমি কিভাবে সেটা পড়বে, মানে কারণ তোমার তো এখনো দ্বিতীয় বছরটা বাকি আছে না পড়ার যাদবপুর ইউনিভার্সিটিতে? হ্যাঁ ম্যাম, আমি কলেজ অথরিটি যেটা হয়ে যায়, আমি কলেজ অথরিটির সঙ্গে কথা বলবো এবং আমি আমার ডিপার্টমেন্টে কথা বলবো. যদি কোনো একটা অল্টারনেট ওয়ে চলে আসে বা ওরা পারমিশন দেয় মানে আমাদের আমার অথরিটি থেকে, যে মানে পিএসসি অথরিটি থেকে যে ডিপার্টমেন্ট আমি পাবো, সেই ডিপার্টমেন্টে যদি আমার পারমিশন দেয় যে হ্যাঁ তুমি করতে পারো, তো আমি এটা চেষ্টা করব। যদি না পারমিশন দেয় তখন আমার কাছে কোনো আর কলেজের সঙ্গে কথা বলবো, কলেজ যদি এই ব্যাপারে কোনো রকম একটা সুরাহা না করতে পারে, তাহলে তখন আমি আমার কাছে কোনো পথ খোলা থাকবে না, তখন আমি অ্যাসিস্ট্যান্ট ইঞ্জিনিয়ারটাকে মানে প্রেফারেন্স দিয়ে দেবো. সৌমিন, ক্যান ইউ সি দ্য স্ক্রিন? আচ্ছা,
কলকাতা করোনার অতি মহামারী হাত থেকে তীর্ণ রেখা পাননি, আক্রান্ত হয়েছিলেন, ধাক্কা খেয়েছিল প্রস্তুতি, তবু হার মানেনি লবণীনা বরগোহাই। আচ্ছা ম্যাম, অসমের প্রত্যন্ত গ্রাম থেকে উঠে এসে জিতে নিয়েছেন অলিম্পিক বক্সিং এর ব্রোঞ্জ পদক, ছাত্রীর হার না মানার মনোভাব দেখে উচ্ছ্বসিত লবণীনা বাঙালি কোচ মোহাম্মদ আলী কামার কলকাতায় ফিরে ইউপি লাইভকে জানালেন ছাত্রী লড়াই কাহিনী। ওকে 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 স্যার ওকে। আচ্ছা সোমেন, আপনার কি ল্যাব ওয়ার্ক আপনি কিছু কিয়া? নেই না, নেই স্যার। আপনি তো কোনো ল্যাব ওয়ার্ক নেই বা? ওকে। Do you have any field experience? No, sir. Okay. आपका कौन से डिपार्टमेंट से आप स्पेशलाइज कर रहे हो? मास्टर्स कौन से डिपार्टमेंट से? वाटर रिसोर्स एंड हाइड्रोलिक इंजीनियरिंग। वाटर रिसोर्स एंड हाइड्रोलिक्स। अच्छा, आपको इसमें इंटरेस्ट है या आपने ऐसे ही ले लिया ये? आपको इसमें इंटरेस्ट है वाटर रिसोर्स एंड हाइड्रोलिक्स में? हेलो सर, कुछ नेटवर्क के वजह से कुछ मैंने सुन नहीं पाया मैं। ओके, आई एम सेइंग आपको वाटर रिसोर्स एंड हाइड्रोलिक्स में इंटरेस्ट है या आपने ऐसे ही लिया? सर मेरा इंटरेस्ट आपका मेनली आपका वाटर रिसोर्स माने मतलब एनवायरनमेंट में हमारा ज्यादा ज्यादा में इंटरेस्ट है, तो मैंने गेट में जब मेरा स्कोर आया था उस स्कोर पे मुझे पर्टिकुलरली एनवायरनमेंट में नहीं, नहीं मिला, तो तब मैंने वाटर रिसोर्स में कुछ एनवायरनमेंट का पार्ट है तो इसलिए मैंने ले लिया। इरिगेशन भी थोड़ा अच्छा लगता है मुझे। ठीक है, अच्छा सुमन टेल मी, टेस्ट एंड ऑर्डर पानी का कैसे पता करते हैं? सर ऑर्डर का आपका एक टेस्ट होता है, थ्रेशोल्ड ऑर्डर नंबर के मदद से हम मेजर करते हैं, और पानी का टेस्ट का मुझे अब याद नहीं आ रहा है। ओके, व्हाट आर द इंपैक्ट्स ऑफ एल्कलाइनिटी इन वाटर? एल्कलिनिटी पानी का वो होता है मतलब वो आयन होता है जो पानी के अंदर हाइड्रोनियम जो आयन है उसको आपका न्यूट्रलाइज कर देता है, एल्कलिनिटी उसे कहते हैं। सो एल्कलिनिटी इज बिकॉज ऑफ विच कॉन्स्टिट्यूएंट्स? मेजर कॉन्स्टिट्यूएंट्स कौन कौन से होते हैं एल्कलिनिटी के? सर आपका एक होता है सर वो आपका OH माइनस, सर मुझे इसका मतलब उनका फुल फॉर्म अब मुझे याद नहीं आ रहा, मतलब मुझे आपका केमिकल जो डेटा है मुझे याद है, CO3 माइनस, HCO3 माइनस, HCO3 माइनस एंड OH माइनस। ओके, ऑलराइट। और हार्डनेस क्या होती है? हार्डनेस वो प्रॉपर्टी होता है पानी का जो पानी का जो सोप का जो वो सरफेस टेंशन प्रॉपर्टी होता है जिनसे वो उसको मतलब उसे कम कर देता है। होता क्या है हार्डनेस? मतलब अगर आप मतलब सर आपको जो पानी में जो नॉर्मली आप जब साबुन घुसेंगे साबुन सोप देंगे तो सोप में वो झाग निकलता है, नॉर्मल पानी के चलो में हार्ड वाटर में उसमें ज्यादा टाइम लगता है। मैं वही पूछ रहा हूँ, हार्डनेस किसकी वजह से होती है? हार्डनेस सर आपका मेनली होता है हाइड्रोजन आयन के वजह से, इसके उसके अलावा मेन तो सर इसे हम नोट करते हैं, इसके अलावा आपका वो कैल्शियम कार्बोनेट मैग्नीशियम कार्बोनेट एवं इससे आपको टेम्पोरी हार्डनेस मिलता है, एवं परमानेंट हार्डनेस आपका एक मिनट सर थोड़ा टाइम ले सकता हूँ सर? हाँ हाँ आराम से। सर मेरे पास मुझे नाम याद नहीं है, मतलब मुझे वो केमिकल नाम याद है, वो बोल सकता हूँ? हाँ बोलो, वो बोल दो। ऑफ कोर्स कैल्शियम सल्फेट कुछ है और एक मैग्नीशियम सल्फेट होता है, और उन लोग का जो Al+ होता है
एक एल्युमिनियम का एक फ्लास्क आयन होता है, वो होता है इसके वजह से होता है, एक सोडियम के वजह से होता है, सोडियम की वजह से हार्डनेस। ओके अच्छा चलो ठीक है, मुझे ये बताओ व्हाट इज लेसीज थ्योरी। सर लेसीज तो आपका कैनियन लाइनिंग का एक थ्योरी देता है। है क्या वो थ्योरी? तो सर वो आप केंडी और लेसी का डिफरेंस पूछ रहे हैं? नहीं लेसीज थ्योरी में होता क्या है, क्या क्या करता है वो? हम स्कॉर काउ डेप्थ निकालते हैं उससे। स्कॉर डेप्थ निकालते हैं, अच्छा स्कॉरिंग और सिल्टिंग में क्या डिफरेंस है? सिल्टिंग मतलब होता है अगर पानी का वेलोसिटी कम होता है तो पानी में जो जो सिल्टिंग पावर होता है वो कम हो जाता है, उसके बाद पानी कैनल के अंदर सेटल हो जाता है, उसे सिल्टिंग कहते हैं। और स्कॉरिंग होता है सर पानी की जो बैंक होता है, अगर पानी का सीएस्टेन बहुत पानी का साइज में जो सीएस्टेन अगर कम हो गया तो ज्यादा हो गया तो पानी वहाँ पर इरोजन कर देता है साइड से, तो इसके वजह से बस टर्बुलेंस क्या होता है वहाँ पर स्कॉरिंग क्रिएट होता है। तो इसको कैसे बचा सकते हैं? सर लाइनिंग कर सकते हैं, हम लोग लाइनिंग से बचा सकते हैं। ओके लाइनिंग से। अच्छा टेल मी व्हाट इज द वाइड रेक्टेंगुलर चैनल। सही सर, व्हाट इज अ वाइड रेक्टेंगुलर चैनल, WIDE वाइड रेक्टेंगुलर चैनल। तो विड्थ बहुत ज्यादा होता है उसे वाइड रेक्टेंगुलर चैनल कहते हैं कंपेयर्ड विद डेप्थ। ओके आपका फेवरेट सब्जेक्ट कौन सा है? सॉइल मैकेनिक्स। बताओ बताओ व्हाट यू मीन बाय शियर स्ट्रेंथ ऑफ सॉइल। सर सॉइल का वो प्रॉपर्टी जो अगर सॉइल को आप मतलब जो आपके वो मैंने दो पार्टिकल अपने दोनों में जो कोलिजन होता है अगर दोनों मूव कर सकते हैं तो आपका सीएफटेन डेवलप होता है। ओके मैं नहीं कर पा रहा कैसे। पाइल फाउंडेशन आपको पता है? पाइल फाउंडेशन सर कब कब करते हैं पाइल फाउंडेशन? सर जब आपका जो देव बहुत ज्यादा हो एंड जब आपका जो बॉटम पर जो कोई अगर कोई वो कोई सपोर्टिंग दे रहे बाद जो बॉटम में जो सपोर्ट होता है इन बे में जो होता है जो लोड ट्रांसफर करके जो अगर मिट्टी बहुत वीक होता है जो अगर नीचे मतलब बहुत नीचे हमारा वो लेयर मिलता है जहाँ पे हम लोड ट्रांसफर कर सकते हैं तो वहाँ पे हम मतलब सॉइल बहुत वीक है वो जहाँ पे हमें आपको पाइलिंग करना पड़ता है। नॉर्मली सॉइल अगर शैलो में तो सॉइल में मिल जाता है लेकिन पाइल में आपका बहुत डीप मिलता है अगर उस केस में हाँ मिलता है। हाउ विल यू डिफाइन शैलो फाउंडेशन एंड डीप फाउंडेशन? सर डीप फाउंडेशन में सर आपका डी बाई बी रेशियो लेस देन 2.5 होता है, पाइल में डी बाई बी रेशियो मोर देन 2.5 होता है। 2.5 होता है ओके। व्हाट इज जनरल शियर फेलियर? पता नहीं सर। देरजा की इक्वेशन पता है आपको स्ट्रिप फुटिंग के लिए बेयरिंग कैपेसिटी निकालने के लिए? हाँ सर पता है। हाँ मुझे लिख के बता सकते हो? यस हाँ लिख के बता दो क्या है, कॉपी पे लिख लो और फिर सामने ऐसे दिखा देना। ताजी का वो सीएल फाउंडेशन का फॉर्मूला वो बोल रहे हैं ना? सर इतने समय पे ले सकता हूँ? हाँ ओके कॉपी लेकर नहीं बैठा तो इसलिए। दिख रहा है सर जी थोड़ा सा? हाँ
फाइन ओके एनसी एनक्यू एन गामा क्या होता है एनसी एक टाइजे का कोफिशिएंट होता है जो आपको इंटरनल एंगुलर फ्रिक्शन पर डिपेंड करता है ऑलराइट ओके सोमन ठीक है थैंक यू सर देखो थैंक यू मैम आपको अभी थोड़ा देखो और मेहनत करने की जरूरत है ठीक है आपको थोड़ा थोड़ा मेहनत करने की और जरूरत है क्योंकि टेक्निकल्स इतना अच्छा नहीं हुआ है टेक्निकल्स इतना एक्सपेक्टेड है वैसा अच्छा नहीं है एवरेज के पास में है ठीक है आपका 27th को है ना इंटरव्यू सर यस सर हमारे पास टाइम है जितने बारी बारी से मेरे से टाइम लेके स्नैप्स लगवाओ एक बार उसके बाद मॉक पे आओ ठीक है कल फोन करो अपना स्लॉट बुक करो एक बार और उसके बाद में फिर मॉक पे आओ डायरेक्टली मॉक पे आओगे तो ये गड़बड़े होंगी ठीक है पहले स्नैप्स लगवाओ उसके बाद इंटरव्यू जब आने वाला हो उसके एक हफ्ते के अंदर अंदर आप मॉक कराओ ओके सोमन ओके सर तो टेक्निकल एक बार और पढ़ना पड़ेगा और बंगाली के लिए मैं आपको फीडबैक दे देंगे So introduction was good. You said and I have asked you to read that also. You read properly, so no problem there. Thank you. Okay. All right, Sumit. Sir, agar marks dena to kitne doge sir? Matlab 4.5. 10 mein sir. 10 mein. हाँ 5 में से तो नहीं obviously. और देखो तेरे मन से बहुत अच्छा हो गया है. ओके तो आपको 7 तक आ जाएंगे बस देखो मॉक्स लगाओ साथ में स्नैप्स भी लगाओ और साथ में तैयारी करते रहो तो जितनी तैयारी कर रहे हो ना उससे 10% तैयारी और ज्यादा कर काम हो जाएगा सर मतलब सर बहुत मतलब जो जो मुझे आंसर आपको नहीं दे पाया उससे आंसर मुझे आता है मतलब मैं आपको एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा था तभी तो मैं बोला कि आप स्नैप्स लगाओ स्नैप लगाओ उसमें प्रैक्टिस हो जाएगी हमें इंटरव्यू देते ही इसलिए ताकि प्रैक्टिस हो ओके ओके ठीक है तो एक बार कल फोन करके टाइम बुक करो और फिर वापस तैयारी करते ठीक है ओके सर थैंक यू मैम ओके गुड नाइट सर